नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट के बारे में जो कि प्योर बिजनेस बेस्ड कॉन्सेप्ट है। और माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ से आप लोग जुड़ के बहुत अच्छी खासी अर्निंग करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहे ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। जी हाँ माय डियर फ्रेंड्स, हम लोग बात कर रहे हैं आज के कॉन्सेप्ट में धंजू गॉड फार्म के बारे में, जिसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.dhanjugodfarm.com है। फ्रेंड्स ये सिस्टम क्या करता है उसके बारे में एक बार जान लेते हैं। ये कमर्शियल गोट फार्मिंग इंडिया के अंदर किया जाता है जो कि डे बाय डे बहुत ज्यादा पॉपुलर हो रहा है। और फ्रेंड्स आप लोगों को बताना चाहूंगा ये हाई प्रॉफिटेबल बिजनेस है जो कि इंडिया के अंदर बहुत तेजी से ग्रो करता है। साथ में फ्रेंड्स इसके मिशन विजन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट के साथ जुड़ के आप लोग बहुत अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स ये एक इनोवेटिव आइडिया है। यहाँ पर आप लोगों को प्योर बिजनेस कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा। चलिए बात करते हैं फ्रेंड्स इसकी शुरुआत कैसे करें। तो रजिस्ट्रेशन फ्री है और यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो 2500 रुपए का है और 30,000 रुपए का है। और इसके मल्टीपल में कितना भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स इसके ऊपर आप लोगों को मिलता है एफडी रिटर्न जो कि 66 महीने में डबल रिटर्न आपको मिलेगा। और उसी के साथ साथ फ्रेंड्स यदि आप एक टीम को बिल्ड करते हैं तो वहां से भी एक अच्छी खासी अर्निंग होने वाली है। फ्रेंड्स ये सिस्टम आप लोगों को टोटल 5 टाइप की इनकम प्रोवाइड करता है। आपको मिलेगा डायरेक्ट इनकम, सेल्फ बिजनेस इनकम, ग्लोबल इनकम, टीम ग्रोथ इनकम, अवार्ड एंड रिवार्ड इनकम। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले डायरेक्ट इनकम की बात करें। तो चलिए फ्रेंड्स बात करेंगे डायरेक्ट इनकम की। तो यहाँ पर लेवल 1 पे जितने भी लोगों को डायरेक्ट में आप इंट्रोड्यूस करेंगे उनके इन्वेस्टमेंट पर 8% सीधा कमीशन आपको प्राप्त होगा। और उसी के साथ सेकेंड लेवल पे जो टीम आएगी उनसे 1%, थर्ड लेवल से 1%, फोर्थ लेवल से 1% और फिफ्थ और सिक्स्थ लेवल की बात करें तो 0.5% दोनों लेवल से प्राप्त होने वाला है। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर सेल्फ बिजनेस इनकम की बात कर लेते हैं। यदि आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो सेल्फ बिजनेस है वो 1 लाख से लेके 2,99,000 रुपए के बीच है तो कंपनी टर्नओवर का आपको 1% यहाँ पर मिलता है। 3 लाख से लेके 4,99,000 रुपए के बीच में यदि आपका बिजनेस है तो फ्रेंड्स यहाँ भी आपको 1% मिलता है। और अब बात करेंगे टीम बिजनेस की। 5 लाख से लेके 9,99,000 रुपए के बीच में आपके कुल टीम से मिला के बिजनेस होता है तो 1% कंपनी टर्नओवर का यहाँ भी डिस्ट्रीब्यूट होता है। और 10 लाख से लेकर 29,99,000 रुपए तक यहाँ पर ये सिस्टम 1% डिस्ट्रीब्यूट करता है। और 30 लाख का बिजनेस कंप्लीट होने पे भी 1% मिलता है। इस तरीके से देखा जाए तो टोटल 5% कंपनी यहाँ पर कंपनी टर्नओवर के रूप में डिस्ट्रीब्यूट करती है। चलिए फ्रेंड्स ग्लोबल इनकम की बात कर लेते हैं। लेवल 1 पर 2 लोगों की टीम ग्लोबली कहीं से भी फ्रेंड्स ये जैसे ही आती है टोटल टर्नओवर 400 रुपए का होता है, जिसमें से 100 रुपए तो आप विड्रॉल कर सकते हैं और 300 रुपए आपका अपग्रेड में चला जाता है। उसी प्रकार फ्रेंड्स सेकेंड लेवल पे 4 लोगों की टीम जैसे ही ग्लोबली कहीं से भी आती है तो फ्रेंड्स टर्नओवर होता है 1200 का। 400 रुपए आप विड्रॉल कर सकते हैं और 400 रुपए आपका अपग्रेड में चला जाता है ताकि आपको दोबारा से इनकम मिले। और यहाँ पर री एंट्री में 2 आईडी यहाँ पर लग जाती है। थर्ड लेवल पे माय डियर फ्रेंड्स 8 लोगों की टीम होने पे 3200 रुपए का टर्नओवर होता है। 1600 तो आप विड्रॉल कर सकते हैं, 800 रुपए आपका अपग्रेड में चला जाता है। और यहाँ पर री एंट्री 4 आईडी जनरेट होती है। फोर्थ लेवल पे फ्रेंड्स बात करें 16 मेंबर जैसी ग्लोबली कहीं से भी आते हैं 12,800 का टर्नओवर होता है। 6,000 रुपए आप विड्रॉल कर सकते हैं और 4,000 रुपए आपका अपग्रेड में चला जाता है। और री एंट्री आईडी फ्रेंड्स यहाँ पर 14 जनरेट हो जाती है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार आप देख पा रहे हैं 7वें लेवल तक 128 लोगों की टीम कंप्लीट होने तक 2,56,00,000 का टर्नओवर होता है, जिसमें 2 करोड़ तो आप विड्रॉल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स उसी के साथ यहाँ पर री एंट्री आईडी 10,000 जनरेट होती है। यानी कि फ्रेंड्स ये जो ग्लोबल इनकम है बहुत फास्ट तरीके से फिलअप होता है। उसी के साथ टीम ग्रोथ इनकम की बात कर लेते हैं। लेवल 1 पे माय डियर फ्रेंड्स 3 डायरेक्ट मेंबर आप जैसे ही कंप्लीट करते हैं प्रति मेंबर से 100 रुपए के हिसाब से 300 रुपए आपको मिलता है। और वही 3 मेंबर सेकेंड लेवल पर जैसे अपने 3-3 करते हैं तो 9 लोगों की टीम हो जाती है। 100 रुपए प्रति मेंबर के हिसाब से 900 रुपए आपको यहाँ पर मिल जाता है। सेम उसका डुप्लीकेशन थर्ड लेवल पे होता है तो 100 रुपए के हिसाब से 2700 रुपए की इनकम होती है।
फोर्थ लेवल पे सेम डुप्लीकेशन होने पर फ्रेंड्स 8100 रुपए की इनकम मिलती है। फिफ्थ लेवल पे देख पा रहे हैं यहाँ पर 243 लोगों की टीम होने पे 24,300 रुपए की इनकम होती है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से जैसे जैसे टीम यहाँ पर बिल्ड होती रहेगी वैसे वैसे इनकम देख पा रहे हैं 10वें लेवल तक जाते जाते 59,04,900 रुपए की आपको इनकम मिल जाती है। यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एक मेंबर भी अगर आपकी टीम में आते हैं तो भी आपको 100 मिलता है, लेकिन यहाँ पर 3 के यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में मैंने समझाने की कोशिश किया है। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर अवार्ड्स एंड रिवार्ड की बात कर लेते हैं। जैसे ही आपकी टोटल टीम 50 लोगों की होती है, आपका रैंक हो जाता है एग्जीक्यूटिव का, आपको 3,000 रुपए का रिवार्ड मिल जाता है। उसके साथ फ्रेंड्स 100+ न्यू लोगों की टीम जैसी क्रिएट होती है, रैंक होता है आपका स्टार का, 6,000 रुपए की इनकम आपको मिलती है। थर्ड फ्रेंड्स यहाँ पर बात करें, जैसी आपकी नई 400 लोगों की टीम हो जाती है, आप बन जाते हैं सिल्वर स्टार, 24,000 रुपए की इनकम आपकी होती है। और फ्रेंड्स प्लस 1,000 की नई टीम होने पे आप गोल्ड स्टार बनते हैं, 15,000 रुपए मिलते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर। और उसी के साथ बैंकॉक पटाया का टूर मिलता है जो कि 4 डे 2 नाइट के लिए है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार आप देख पा रहे हैं, हम लोग डायमंड रैंक की बात करें यहाँ पर 20,000+ नई लोगों की टीम होने पे ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड का यहाँ पर फ्रेंड्स आप लोगों को ट्रिप मिल जाता है और साथ में मिल जाता है होंडा अमेज कार। उसी के साथ यहाँ पर फ्रेंड्स ब्लू डायमंड पे टोयोटा इनोवा मिलता है और एम्बेसडर रैंक पे टोयोटा फॉर्च्यूनर आपको मिलता है। साथ में फ्रेंड्स टर्म्स एंड कंडीशंस की बात कर लेते हैं। रजिस्ट्रेशन एब्सोल्युटली फ्री है, डेली पे आउट सिस्टम है यहाँ पर मंडे टू सैटरडे, मिनिमम विड्रॉल 500 रुपए का कर सकते हैं, एडमिन चार्जेस 10% है। और फ्रेंड जैसा कि मैंने आपको बताया एफडी रिटर्न 66 महीने में डबल आपको मिल जाता है। और उसी के साथ फ्रेंड्स यहाँ पर 3 डायरेक्ट करने कंपलसरी है लेवल इनकम को ओपन करने के लिए। साथ में फ्रेंड्स बात करेंगे यहाँ पर कॉन्टेक्ट अस की, तो यहाँ पर कंपनी ने पूरा डिटेल अपना शेयर किया है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर प्रॉपर एड्रेस है जो कि अमृतसर पंजाब से ये कंपनी है। और साथ में फ्रेंड्स स्क्रीन पे मोबाइल नंबर भी दिया गया है जिसपे कॉल करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ फार्म्स की मैं पिक्चर्स आप लोगों को डिस्प्ले कर रहा हूँ जो कि बहुत ही प्रॉफिटेबल बिजनेस है और आप लोग इसमें इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छा खासा रिटर्न क्रिएट कर सकते हैं। तो माय डियर फ्रेंड्स ये था धनजू गोट फार्म्स की तरफ से बहुत ही यूनिक शानदार कॉन्सेप्ट। इसको ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने टॉप लीडर का नंबर सजेस्ट किया है, कॉल करके अधिक जानकारी ले लीजिए और इस अपॉर्चुनिटी का हिस्सा बनिए। वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आपका धन्यवाद।